यात्रियों की सुरक्षा राम भरोसे। रेलवे प्लेटफॉर्म पर गुल रही बत्ती और गुजर गई ट्रेन, यात्री रहे हलकान। जी हां, यूपी के बदायूं से सटे उलझानी रेलवे स्टेशन पर हावी अव्यवस्थाओं के चलते यात्रियों की सुरक्षा अब राम भरोसे है। प्लेटफॉर्म पर यात्री ट्रेन के समय छाए अंधकार के कारण कब कौन हादसे का शिकार हो जाए कहा नहीं जा सकता। ऐसा ही एक मामला विगत दिवस यहाँ देखने को मिला, जब यात्री को रात के अंधेरे में भटकते देखा गया। यदि आप उलझानी तक की यात्रा कर रहे हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि प्लेटफॉर्म पर शाम के समय कब अचानक बत्ती गुल हो जाए और आप किसी चोर उचक्के या किसी अराजक तत्व का शिकार हो जाए कहा नहीं जा सकता। जी हाँ, ऐसा ही मामला गत दिवस यहाँ उस समय देखने को मिला, जब एक यात्री ट्रेन अंधेरे में आकर प्लेटफॉर्म पर रुकी और यात्री को इधर उधर भटकते देखा गया। आपको बता दें कि प्लेटफॉर्म पर शाम ढलते ही अंधेरा छा गया था। APM डिग्री कॉलेज का प्रवक्ता डॉक्टर प्रशांत वरिष्ठ ने शिकायत पुस्तिका पर जब शिकायत दर्ज कराई तो रेलवे कर्मचारियों में हड़कंप मच गया। स्टेशन मास्टर ने बताया कि जनरेटर में तकनीकी खराबी के कारण प्लेटफॉर्म पर अंधेरा था, जिसे अब दुरुस्त करा दिया गया है। बहरहाल मामला जो भी हो, लेकिन इस अव्यवस्था के लिए जिम्मेदार कौन है और इतनी बड़ी लापरवाही आखिर हुई क्यों, यह सवाल आज भी लोगों की जुबान पर है। बदायूं से हमारे संवाददाता शमसुद्दीन के। यहाँ किस पोस्ट पे हैं सर? मैं स्टेशन अधीक्षक है। अभी सर आपके पास कंप्लेंट आई थी, उस कंप्लेंट में आपने क्या निर्णय लिया है? मैंने इसको जो है फॉरवर्ड किया। ये अभी बिजली और जनरेटर का चार्ज जो है CS के पास है, उनसे मैंने इस संदर्भ में बात करी। उन्होंने कहा कि तकनीकी खराबी है जनरेटर में। मैंने कहा क्या कार्रवाई की गई, उन्होंने कहा ऊपर नोट कराया गया है DRM ऑफिस में, जो मेंटेनेंस वाले हैं उनको। जनरेटर की और लाइट की व्यवस्था किसके पास रहती है, आपके पास रहती है या CS के पास रहती है? CS के पास है, DG सेट की। CS साहब, CS का नाम क्या है? तान सिंह। ठीक है सर।